बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम आपके साथ साग को मुकम्मल तैयार करने का तरीका शेयर करेंगे। एक कटोरी प्याज को अच्छी तरह से ब्राउन करने के बाद अब हम उसमें ऐड कर रहे हैं 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, 1 टेबलस्पून लाल मिर्च, हस्बे ज़ायका नमक, 1 कटोरी टमाटर और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब हम इसमें बॉयल किया हुआ साग ऐड कर रहे हैं, उसे अच्छी तरह से मिक्स कर रहे हैं। साग को साफ़ करने का और बॉयल करने का तरीका हमने इस वीडियो के पार्ट 1 में आप लोगों से शेयर किया था। जिसने नहीं देखा है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ जाके ज़रूर विजिट करें। लीजिए नाज़रीन, हमारा साग बिल्कुल तैयार हो चुका है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने का शुक्रिया।